बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। गुड मॉर्निंग सारे दोस्तों को। आज का व्लॉग करते हैं जी शुरू। आज मैं आपको नज़र आ रहा हूँ, मेरे पीछे रेलवे स्टेशन, रेलवे पटरी आपको नज़र आ रही होगी। हम लोग जा रहे हैं फैसलाबाद रेलवे स्टेशन, तो वहाँ से कुछ कैप्चरिंग करेंगे ट्रेन की। राशिद भाई मेरा साथ देंगे, मेरे साथी हैं राशिद भाई। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक है। राशिद भाई आज हमने कौन कौन सी ट्रेन कैप्चर करनी है और इधर से फैसलाबाद रेलवे स्टेशन कितनी दूर है? मैं तो इस एरिया में फ़र्स्ट टाइम आया हूँ। आज हमने 2 ट्रेनें कैप्चर की हैं जी। 28 शालीमार एक्सप्रेस अच्छा अच्छा। और 45 फैसलाबाद 45 पाकिस्तान एक्सप्रेस। 2 ट्रेनें शूट की हैं। अब हम फैसलाबाद रेलवे स्टेशन जाएंगे। अच्छा अच्छा अच्छा। वहाँ 23 अकबर एक्सप्रेस शूट करेंगे। ठीक। उसके बाद साहब मुझे नाश्ता करवाएंगे। हाँ जी, वो क्यों नहीं राशिद भाई, भूख तो मुझे भी बहुत लगी है आपके सामने। सुबह 7 बजे से बगैर कुछ हाँ खाए जी, पिए घर से निकलें। ऐसे ही मैं, चेहरा भी फ्रेश नहीं है ऐसे सो। हलवा पूरी का नाश्ता करवाएं। हाँ जी क्यों नहीं जी, हलवा पूड़ी का नाश्ता भी करेंगे। मैं तो अभी सुबह सुबह उठ के इधर आ गया हूँ ड्रेस। ज़ाहद भाई को बहुत बहुत मुबारक हो, बेटा हुआ है ज़ाहद भाई के। हाँ जी, थैंक यू राशिद भाई। आप सब लोग भी ज़ाहद भाई को मुबारकबाद दें। थैंक यू सो मच राशिद भाई। और अल्लाह पाक ने साहिब औलाद किया जी मुझे। उनकी मिठाई का वेट करें जो इंशाल्लाह आपको जी। डिजिटल तरीके से मिलेगी। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, इंशाल्लाह ज़रूर जी, मिठाई भी खिलाएँगे। ठीक है, और आपको पार्टी भी देंगे इसकी, और पार्टी की मैं वीडियो भी इंशाल्लाह अपलोड करूँगा। और अब हम फैसलाबाद रेलवे स्टेशन जा रहे हैं। हाँ जी तो वहाँ जाकर आपको फैसलाबाद रेलवे स्टेशन बाइट से दिखाएंगे। ओके ठीक जी, है, अल्लाह हाफिज़। ओके।